एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज का सीन कुछ ऐसा है कि हम स्टार्ट करेंगे अपनी बाइक को पल्सर 200 NS को। एक्चुअली बाइक 50 दिन से खड़ी हुई है, उसमें फ्यूल था ही नहीं। फ्यूल ना होने का सीन ये है कि जिस दिन लॉकडाउन हुआ था मैं उसी दिन फ्यूल पड़वाने जा रहा था, बट मम्मी ने जाने नहीं दिया। और उसके बाद जब मैं बॉटल में फ्यूल लेने गया तो उन्होंने मना कर दिया कि हम बॉटल में फ्यूल नहीं दे सकते आपको, क्योंकि इंस्ट्रक्शंस हैं ऊपर से, आप बाइक लेके आओ तभी आपको फ्यूल मिलेगा। तो हिमांशु भाई जो सामने है वो बाइक में एक्चुअली फ्यूल लेके आया, फिर उन्होंने फ्यूल निकाला, फिर उन्होंने मुझे फ्यूल दिया, तो आज मैंने फ्यूल डाला है। और लॉकडाउन में कुछ खराब होना, उसमें ज़्यादा खराबी की चीज़ ये वो है हेयर स्टाइल, क्योंकि बिल्कुल सेट नहीं हो पा रहा। देख लो कितने बड़े बड़े हो गए हैं, कटाने जा नहीं सकते। और ट्रिम शेप का क्या है, वो तो घर पे ट्रिम हो ही जाती है। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सो अब चलते हैं, चल के बाइक निकालते हैं। सो ये रही हमारी बाइक, 50 दिन से ऐसी खड़ी है। थोड़ा कपड़ा हटाते हैं, इसे बाहर निकालते हैं। चलो इग्निशन तो और हो रहा है, इसे बाहर निकालते हैं, स्टार्ट करके देखते हैं। तो बाइक बाहर निकाली, हम इस तरह से स्टार्ट करेंगे। ओहो पता नहीं क्या हो गया, अभी तो इग्निशन आ रहा था। चलो इग्निशन आ गया, मतलब बैटरी लो है, 50 दिन से खड़ी हुई तो है। स्टार्ट भी हो गई। चलो बाइक फाइनली स्टार्ट हुई 50 दिन बाद। मुझे उम्मीद नहीं थी स्टार्ट हो जाएगी। चलो इसे थोड़ी देर स्टार्ट रहने देते हैं, क्योंकि इंजन ऑयल पूरा जम गया होगा नीचे। प्लीज़ 10-15 मिनट थोड़ी हीट हो जाए। शेट फिर बंद हो गई। स्टार्ट है तो से परफेक्ट। सो 50 दिन बाद स्टार्ट करने का सीन ये था कि इसमें बिल्कुल फ्यूल नहीं था। एक्चुअली जिस फ्यूल पड़ाने जाना तो लॉकडाउन हो गया, फिर मम्मी ने जाने दिया। उसके बाद मैं एक्चुअली फ्यूल लेने गया भी था बॉटल में, बट उन्होंने बॉटल में फ्यूल दिया नहीं। सो जो हिमांशु भाई हैं सामने रहते हैं, उनके एक्चुअली रॉयल फील्ड है, तो वो कल पेट्रोल लेके आए, उन्हें पेट्रोल निकाल के दिया, तब इसमें पेट्रोल डाला है मैंने और आज स्टार्ट करिए। ब्लॉग तो सुबह 4 बजे बनाने का सीन था, पर उठा मैं अभी 11 बजे हूँ, तो अभी ब्लॉग बनाया है। आपको पसंद आए तो लाइक करना, एंड मिलते हैं अगले ब्लॉग में। बाइक अच्छी खासी हीट हो गई है, देखो बस चल के हीट पकड़ ली है अपने आप। थोड़ी देर स्टार्ट रहने दूंगा जिससे थोड़ा गर्म हो जाए, बहुत देर से खड़ी हुई है। सो मेंटेन योर बाइक ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन एंड टेक केयर ऑफ योर बाइक। मीट इन द नेक्स्ट ब्लॉग। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।